बीच में ये भी खबर आई है कि जो खांसी की जो दवाई है जो अफ्रीका में गए हैं उसको लेकर बहुत से चिंता व्यक्त की गई है कि हमारे जो ड्रग्स एक्सपोर्ट होते हैं उसको बारे में सीरियस कंप्लेन है। अध्यक्ष महोदय, मैं आपका आभार प्रकट करना चाहता हूं और गुणवत्ता की जब बात आई मैं वही सरकार से जानना चाहता हूं कि जो ड्रग्स यहां से भारत से हम दूसरे प्रदेशों में भेजते हैं उसकी गुणवत्ता को लेकर सरकार का क्या मापदंड है, क्योंकि बीच में ये भी खबर आई है कि जो खांसी की जो दवाई है जो अफ्रीका में गए हैं उसको लेकर बहुत से चिंता व्यक्त की गई है। बहुत से वहाँ पे गलत पदार्थ पाए गए हैं, कुछ कदम सरकार ने शायद लिए भी हैं। तो गुणवत्ता को लेकर ऐसी खबर जो आई है खांसी के दवाई को लेकर सरकार इस पे क्या कर रही है, मैं मंत्री महोदय से जानना चाहूँगा। माननीय मंत्री जी, वैसे हमारा बहुत ही रोबस्ट सिस्टम ऑफ एग्जामिनेशन का मेडिसिन्स का है। जो एक्सपोर्ट होती हैं दवाइयाँ उनका सैंपल सर्वे यहाँ भी होता है और वो कंसाइनमेंट जब वहाँ जाती हैं तो उनका वहाँ पर ही रैंडम सर्वे होता है। जो इन्होंने खांसी की बात कही है, एक समय में आई थी, उस पर भारत सरकार ने एक्शन भी लिया था और हम इस पर लगातार सतत विजिल भी हैं और इस पर ध्यान दे रहे हैं। सोगत राय जी, इस तरीके की घटनाएं न घटे इसकी चिंता करें। सोगत राय जी। माननीय मंत्री बताए हैं कि हमारा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का स्टैंडर्ड उठाने के लिए क्या क्या कदम लिया जा रहा है। माननीय सदस्य गौरव गोगोई ने बताया कि हमारे जो ड्रग्स एक्सपोर्ट होते हैं उसको बारे में सीरियस कंप्लेन है और उसको सुधारने के लिए अभी तक कोई जायज़ कदम नहीं लिया गया। सुझाव बता दो। चलो सर नहीं, सुझाव नहीं, मेरा सवाल है कि मंत्री जी का दफ्तर में भी बंगाल केमिकल, IDPL जैसा संस्थाएं हैं, वो मर रहे हैं, उसका हालत बहुत ख़राब है। इनको सुधार करके उनको स्टैंडर्ड उठाने का क्या कदम मंत्री जी ले रहे हैं? देखिए माननीय अध्यक्ष जी, ये प्रश्न जो है ये संबंधित है रिवैम्प्ड फार्मास्यूटिकल अपग्रेडेशन असिस्टेंस स्कीम के तहत, जिस पर हमने जवाब दिया। माननीय सदस्य का एक स्पेसिफिक प्रश्न है और वो स्पेसिफिक यूनिट के बारे में चर्चा कर रहे हैं। माननीय सदस्य मुझे पत्र लिख करके दें, उस पर मैं पूरी गहराई से उसका वो करूँगा और उसको जवाब भी दूँगा।